Welcome back, class 7th. In moral science, we are discussing chapter 9. We have discussed in our previous video about the introduction of the chapter, which ethics we should follow while we are at public places. So in our last video, we have discussed about the ethics we should follow while at work. Now let's continue our chapter, and today we'll be discussing how we should behave while we are on roads. So let's start. Roads are the lifelines of any city. All residents have a right to roads at all times. Observing road etiquette and obeying traffic rules will ensure a smoother transportation and better orders on roads that are already overburdened with the automobile boom. Automobile boom means so many vehicles are there all time remain on road, whether day or night. So if all are following all the road etiquettes, then there should be better order on roads and smoother transportation. No situations will be there like traffic jams. So we should follow road etiquettes also when we are going on roads. So automobile boom and population pressure that pervades our urban scenario. So pervades means to be in every part of, means because in every part of urban or city area, there is a lot of pressure on roads of all the automobiles, all the vehicles, two-wheeler, four-wheeler. And population also is very much in our cities. So if we all will follow road etiquettes, there would be better transportation and better order of all the automobiles. So what rules we should follow while on road? Observe all traffic rules regarding use of road, vehicle fitting, fitness, legal requirements, etc. Vehicle fitness means whether your vehicle, two-wheeler or four-wheeler, is fit to run on the road. It can be easily driven. Otherwise, if the vehicle fitness certificate is not granted on your vehicle, then it cannot be driven on the road. So, if private vehicle is there, okay, means you are using car or two-wheeler for your own use, then for initially, vehicle fitness certificate is granted for 15 years. And if the vehicle is used for commercial purpose, ठीक है, commercial purpose से अगर use किया जाता है, जैसे आप अपने business में अगर आप उसको use करते हो, जैसे आपका transport business है, उस transport को जो trucks हैं उनको commercial purpose से use करते हो, तो वो उसके लिए जो vehicle fitness का जो certificate है वो every 2 years it is granted. ठीक है, 2 years के बाद उसको renew कराना होगा, और private vehicle पे भी 15 years के बाद renew कराना होगा उसको. ठीक है, तो ये सारे required हैं. Then pedestrians have the right of the way. Remember to honor it always. तो जो pedestrian हैं, जो पैदल चलने वाले हैं, उनको pedestrian के लिए जो way है बनाया हुआ है, उसी पे उनको चलना चाहिए. Use motorized vehicle only when absolutely necessary. Walk or ride a bicycle for shorter distances. अगर motor vehicle, two wheeler, four wheeler necessary है, तभी उसको use किया जाए. Otherwise, short distances can be covered by walking or riding on bicycle. The next point, avoid peak traffic hours if possible. Planning accordingly. Peak traffic hours होते हैं, like in cities around at 9 to 10:30, all rush their offices for their jobs. So it is peak hours. Okay, in evening also when they return, when they come back home. So that is also peak hours. So if your journey is not that much necessary, then you can plan it accordingly that you can avoid such hours. Okay, peak hours को आप avoid कर सकते हो. Be patient and polite while on road. रोड रेज कैन बी डिजास्टर. सो जब रोड पे होते हैं तो आपको पेशेंटली आपको काम लेना चाहिए और पोलाइटली. ठीक है, अगर किसी से कोई डिस्प्यूट हो भी जाता है तो आपको पोलाइट रहना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे जो अगर रोड के जो अगर कोई एक्सीडेंट होते हैं तो वो बहुत डिजास्टर्स हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो सकते हैं. ओके, देन लास्ट पॉइंट इज़ यूज़ पब्लिक ट्रांसपोर्ट वेन एवर पॉसिबल. ओके, ऐसा नहीं है कि आप हम हमेशा केवल अपना प्राइवेट व्हीकल ही यूज़ करें. उससे क्या है, फ्यूल बहुत ज़्यादा वेस्ट होगा, और फ्यूल जो सेविंग है वो भी हमको उसका भी ध्यान रखना चाहिए. सो समटाइम्स और मैक्सिमम टाइम्स वी शुड यूज़ पब्लिक ट्रांसपोर्ट ऑल्सो. देन नेक्स्ट पॉइंट इज व्हेन वी आर यूजिंग पब्लिक बिल्डिंग्स और यूटिलिटीज़. ओके, लाइक वॉशरूम्स, पब्लिक वॉशरूम्स, और देन हाउ वी शुड यूज़. ओके, how we should behave. So public property belongs to all citizens. Kisi ek ki to property hai nahi, it belongs to all citizens, and as such should be used and utilized in a responsible manner.
We do not spit about in our homes, but do not think twice before painting the walls and corners of our public buildings. Okay, red with tobacco spit. हम हमारे घरों में नहीं स्पिट करते. ओके, हम घरों में नहीं थूकते. बट वी डू नॉट थिंक ट्वाइस बिफोर पेंटिंग द वॉल्स एंड कॉर्नर्स ऑफ एनी पब्लिक बिल्डिंग. ठीक है, उसको इवन रेड जो टोबैको जो का जो स्पिट होता है वो उसको पूरा रेड भी बना देते हैं. दिस माइंडसेट हैज़ टू चेंज. और ये माइंडसेट लोगों को चेंज करना होगा, दैट हाउ वी शुड बिहेव व्हाइल वी आर एट पब्लिक प्लेस. सो फॉलो द इंस्ट्रक्शंस एंड एडहेयर टू सच रेगुलेशंस एज मे बी पुट ऑन बिल बोर्ड्स, नोटिस बोर्ड्स एट पब्लिक बिल्डिंग्स, फैसिलिटीज, यूटिलिटीज एक्सेट्रा. ठीक है, तो पब्लिक नोटिस बोर्ड पे या पब्लिक बिल्डिंग पे जो फैसिलिटीज़ यूज़ करते हैं, वॉशरूम्स, टॉयलेट्स, तो वहाँ पे जो लिखा हुआ होता है इंस्ट्रक्शंस, तो उनको हमें फॉलो करना चाहिए. जैसे लाइब्रेरी में, जू, म्यूजियम, मॉन्यूमेंट, हेरिटेज साइट, या रेलवे स्टेशन, बस टर्मिनल, पार्क्स, रिक्रिएशनल स्पॉट्स मीन्स एंटरटेनमेंट जो प्लेसेज होते हैं, या गवर्नमेंट ऑफिसेज होते हैं, तो यहाँ पे हमें सब जगह इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने चाहिए जो भी नोटिस बोर्ड या बिल बोर्ड पर लिखे हुए होते हैं. सो सम इंस्ट्रक्शंस रिटन लाइक डू नॉट स्मोक इन पब्लिक प्लेसेस, इट इज़ नाउ इलीगल एज वेल. ओके, सो स्मोकिंग इज इलीगल. यूज गार्बेज बिन, स्पिट इन बॉक्स मीन्स स्पिट बॉक्स, देन पब्लिक लेवेटरीज, लेवेटरीज मीन्स वॉश बेसिंस. सो वी शुड यूज ऑल दीज. देन नेवर यूरिनेट और डेफिकेट इन पब्लिक प्लेसेस. ओके, तो ना तो यूरिनल या फिर जो आपको डेफिकेट मीन्स जब आप पॉटी करते हैं. सो डू नॉट डेफिकेट इन पब्लिक प्लेसेस एक्सेप्ट फॉर द अपॉइंटेड यूटिलिटीज़. जहाँ प्लेसेस बनाई गई हों वहीं पे ही आपको जाना चाहिए, वही यूज़ करना चाहिए, हर जगह आपको नहीं गंदा करना चाहिए. नेवर लीव द टैप्स ओपन वाइल यूजिंग पब्लिक टॉयलेट्स, ऑलवेज फ्लश आफ्टर यूज़. सो वी शुड कीप इन माइंड. नेक्स्ट पॉइंट, डू नॉट डिफेस वॉल्स मीन्स वॉल्स डैमेज ना करें, पेस्ट बिल्स कि कुछ भी उस पर चिपका देते हैं वो चीज़ ना हो. राइट ग्रेफिटी मीन्स उस पर जो भी इमेजेस या बना दी, ड्राइंग बना दी, कुछ भी लिख दिया. ठीक है, वायल इन पब्लिक बिल्डिंग्स तो ऐसा नहीं करना चाहिए. डू नॉट ब्रेक और स्टील इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स एट पब्लिक प्लेसेस. किसी पब्लिक प्लेस को विजिट करने गए, म्यूजियम को, और वहाँ पे कोई बहुत अच्छी सी लाइट लगी हुई थी और वो आपने चुरा ली, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें. देन नेवर बी इम्पोलाइट वाइल डीलिंग विद पब्लिक फंक्शनरीज. पब्लिक ऑफिसर्स को आप जब उनसे डील करते हैं तो उनके साथ इम्पोलाइट आपको नहीं होना है. ओके, रूड बिहेवियर नहीं करना है, या जो इम्पोलाइट वे में आपको नहीं बिहेव करना है. देन नेक्स्ट टॉपिक इज व्हेन यू आर यूजिंग पब्लिक ट्रांसपोर्ट हाउ यू शुड बिहेव. सो ईच ऑफ अस नीड टू यूज पब्लिक ट्रांसपोर्ट, दैट इज बस, ट्रेन, एरोप्लेन एक्सेट्रा रेगुलरली इन आर एवरी डे लाइफ. कमिटिंग टू वर्क, लेजर ट्रिप्स, बिजनेस ट्रिप्स. लेजर ट्रिप्स मीन्स जो फ्री टाइम, जब हम फ्री टाइम पे जो भी ट्रिप्स करते हैं. देन फैमिली अफेयर्स ऑल इन्वॉल्व ट्रेवल, एंड पब्लिक ट्रांसपोर्ट इज स्टिल द बिगेस्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन इन आर कंट्री. पब्लिक ट्रांसपोर्ट इज पब्लिक प्रॉपर्टी एंड बिलोंग्स टू अस ऑल. इट्स प्रॉपर यूज एंड प्रिजर्वेशन इज आर कलेक्टिव ड्यूटी. सो हुएवर इज यूजिंग दैट पब्लिक ट्रांसपोर्ट, एवरी वंस ड्यूटी इज टू कीप इट सेफ एंड टू यूज इट प्रॉपरली. So the so how you should behave while using public transport, that always buy proper tickets. Bina ticket ke to aapko jana hi nahi hai. Paying the appropriate fare when using public transport. Don't use intoxicants means don't use alcohol while traveling by public transport. वैसे alcohol आपको use करना ही नहीं है, whether you are traveling by public or private transport. Don't carry unnecessary luggage. ठीक है, बहुत ज़्यादा जो लगेज जो फिर आपका बस में या ट्रेन में हो जाता है, तो उस जहाँ नेसेसरी हो वही लगेज आपको ले जाना चाहिए. देन कंबस्टिबल आर्टिकल्स. कंबस्टिबल मीन्स दैट एनी आर्टिकल विच इज़ केपेबल ऑफ बर्निंग. बहुत जल्दी जो जिसमें आग लग जाती है, तो कोई केमिकल है या कोई भी जो इस तरह की चीज़ है जिसमें बहुत जल्दी आग लग जाती है, वो नहीं आपको ले जाना चाहिए. और ऑब्जेक्शनेबल थिंग्स. बी पोलाइट एंड हेल्पफुल टुवर्ड्स योर को पैसेंजर्स, स्पेशली लेडीज एंड चिल्ड्रन. You should behave politely with ladies and children. And don't smoke in public transport. Do not deface the seats, walls, berths of buses or trains. Unko jo seats ko ganda, spoil, destroy nahi karna chahiye. Do not litter, spit or urinate or defecate except in appointed places. Jahan pe places uski proper place ho, wahin pe aapko jo hai spit, urinate, defecate, ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए वाइल ट्रेवलिंग बाय पब्लिक ट्रांसपोर्ट.
Do not vandalize public transport. Remember, you might have to use it again. Okay, तो ऐसा नहीं कि आप उसको कि बिल्कुल सीट तोड़ के तोड़ फोड़ करके वहाँ से आ जाएं कि नहीं अब मुझे तो नेक्स्ट टाइम आना ही नहीं है. सो इफ़ वी कीप दीज लिटिल कंसिडरेशंस इन माइंड एंड मेक इट अ वे ऑफ लाइफ टू प्रेजेंट आर बेस्ट कंडक्ट वाइल एट पब्लिक प्लेसेज और यूजिंग पब्लिक प्रॉपर्टी आर सिटीज टाउन्स एंड विलेजेस विल बी मच बेटर. ठीक है, हम क्यों फॉरेन कंट्रीज़ को बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं? क्यों? बिकॉज फॉरेनर्स को बहुत ज़्यादा सिविक सेंस है दैट हाउ दे शुड बिहेव वाइल दे आर एट पब्लिक प्लेसेस. ठीक है, बट वी आर इंडियंस एंड वी डू नॉट हैव दैट मच सिविक सेंस. दैट इज़ वाई आर सिटीज टाउन्स एंड विलेजेस दे आर स्टिल इन पुअर कंडीशन. दे कैन बी मच बेटर इफ़ वी ऑल्सो हैव प्रॉपर सिविक सेंस वाइल यूजिंग पब्लिक प्लेसेस और पब्लिक प्रॉपर्टी. क्लीनर एंड प्लेजेंट प्लेसेस टू लिव इन एंड वर्क इन एंड आर पब्लिक ट्रांसपोर्ट मच मोर कम्फर्टेबल. हम कहते हैं ये रोड कितना गंदा है. हु मेड इट डर्टी? वी पीपल ओनली, बिकॉज वी थ्रो लिटर हियर एंड देयर. सो वी शुड यूज डस्टबिन ऑलवेज एंड वी शुड स्टॉप अदर्स ऑल्सो बाई डूइंग सो. सो आर पब्लिक ट्रांसपोर्ट मच मोर कम्फर्टेबल एंड ईजियर टू ट्रेवल बाय. रिमेंबर ईच ऑफ अस हैज़ द राइट ऑफ एक्सेस टू पब्लिक यूटिलिटीज एंड एन इक्वली बाइंडिंग ड्यूटी टू प्रोटेक्ट एंड प्रिजर्व देम. तो ये हमारा अगर राइट है पब्लिक यूटिलिटीज़ को एक्सेस करने का, तो हमारी ड्यूटी भी है उन्हें प्रोटेक्ट करने की और उन्हें प्रिजर्व करने की. सो वी शुड प्रोटेक्ट एंड प्रिजर्व ऑल आर पब्लिक प्लेसेस एंड पब्लिक प्रॉपर्टीज. नो वन स्पिट्स ऑन रोड इन सिंगापुर. दिस इज द रियलिटी. नो वन लिटर्स और यूरिनेट एक्सेप्ट इन द मार्क्ड फैसिलिटीज. Most shopping outlets are unnamed where you can buy something and pay the cost yourself. ठीक है, unnamed हैं, अपने आप ही आपको cost वहाँ pay करनी है. Putting the amount in a cash box. Okay. Today Singapore is one of the cleanest, most disciplined and honest countries in the world. See, because the people there, those who are living, they have the great civic sense. अगर इस तरह का civic sense हम भी रखें तो हमारी country India भी उसी तरह से जो क्लीनेस्ट और मोस्ट डिसिप्लिन कंट्री हो सकती है. ओके, आई होप यू हैव गॉट दिस चैप्टर वेल. इफ़ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी थ्रू योर कमेंट्स. एंड इन दिस चैप्टर आई एम नॉट गिविंग एनी एक्स्ट्रा क्वेश्चंस बिकॉज मेनी क्वेश्चंस आर गिवन हियर. सी दीज ट्रू फॉल्स यू हैव टू डू इन कॉपी. ओके, ऑल दीज ट्रू फॉल्स आई हैव मार्क्ड हियर एंड देन ऑल दीज MCQs आर गिवन. सो प्लीज़ राइट डाउन इन योर कॉपी एंड प्लीज डू ऑल दीज क्वेश्चंस. आई हैव written all the word meanings also wherever necessary. So you please go through it and write all the questions in your copy. And no extra questions I'm giving in this chapter. Thank you, children. God bless you.